है गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो आप लोग तरफ बारिश होती है? नहीं होती होगी, लेकिन मेरे तरफ डेली बारिश होती है। चलिए दिखाते हैं आपको। ये देखो, डेली जखनी मन तकनी बारिश स्टार्ट। चाहे दिन हो चाहे रात हो, जब मन किया जब बारिश, जब मन किया जब बारिश। पूरा देखो, अभी भी बारिश स्टार्ट है पूरा। तो आप लोग कमेंट में बताना आप लोग तरफ बारिश हो रही है नहीं। मेरे तरफ तो डेली बारिश होती है गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।